दोस्तों आजकल की माओ में वो बात नहीं है जो हमारी माओ में हुआ करती थी। आजकल की माएं अपने आप को कुछ ज्यादा ही स्मार्ट समझने लगी हैं। अगर इनके बच्चों ने खाने से मना कर दिया तो वो उन्हें हजारों ऑप्शन देगी। बेटा पास्ता खा ले, बेटा मैगी खा ले, बेटा पिज्जा खा ले, बेटा बर्गर खा ले। बात तो सही है। लेकिन हमारी माएं सिर्फ हमें 2 ऑप्शन देती थी। अच्छा, या तो खाना खा ले या फिर लात खा ले। और हम दोनों खाते थे, पहले लात फिर खाना। वो भी क्या दिन थे।